जो भाई सोनालिका DI 35-16 का रूम लग रहा है ट्रैक्टर बाकी कड़ा धरती की। इधर आज आपको दाऊँ दिख जाए टोला टोला बजा रहा है यो। ये तो जी अपनी रागनी सुन रहे हैं, वो बढ़िया रागनी है। ये तो नए बड़ा गाँव है, गाने आप लगा रहे हैं। अपन नॉर्मली स्पीड में तो रहता हूँ, कुत्ती मीठी मीठी रेस में कती कोई जल्दी नहीं था। वैसे करे आराम से चला भाई, कोई जल्दी नहीं मेरे को। ट्रैक्टर दाब मानने की बात को दाब की तो वो लो तो रही नहीं को दाब भी नहीं माने ट्रैक्टर में। हाँ कम खोल रखिए रोनू मान लो, चलो कुकरी लगा लो। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों चैनल को लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो। थैंक यू दोस्तों।